हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल द वैल्यू नॉलेज, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, और वो है एटीएम हॉल में यानी एटीएम रूम में एयर कंडीशनिंग यानी एसी क्यों लगा होता है। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग रेगुलरली एटीएम जाते होंगे पैसे निकालने के लिए या पैसे डिपॉजिट करने के लिए। तो आप में से बहुत सारे लोगों ने ये ऑब्जर्व किया रहेगा कि एटीएम मशीन में 2-3 एसी लगे होते हैं, और वो भी एकदम चिल कंडीशन में। तो ऐसा क्यों होता है, ये सारे रीज़न आज हम आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं एटीएम मशीन के बारे में। तो एटीएम मशीन दोस्तों एक बहुत बड़ा ऐसा इक्विपमेंट होता है जो सर्वर से कनेक्ट होता है, और इसमें रेगुलरली बहुत बड़ा डेटा ट्रांसमिट होते रहता है, और इसकी वजह से ये रेगुलरली गर्म होता है बाकी सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की तरह, जैसे हमारे कंप्यूटर, हमारे लैपटॉप और हमारे मोबाइल भी बहुत ज़्यादा टाइम के लिए और बहुत ज़्यादा हेवी यूज़ के बाद जो है गर्म हो जाते हैं। तो वैसे ही एटीएम मशीन जो होते हैं वो रेगुलरली यूज़ करने के बाद और रेगुलरली डेटा ट्रांसमिशन होने की वजह से एकदम गर्म होते रहते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये कभी भी हैंग हो सकते हैं और बहुत बड़ा इससे जो है वो लॉस हो सकता है। तो अगर हम एयर कंडीशनिंग की बात करें, एयर कंडीशनिंग का बेनिफिट ये होता है कि ये गर्म हवा को बाहर छोड़ के ठंडी हवा बनाता है, और इसके अलावा ये हवा में जो गर्मी है उससे भी अच्छे से मेंटेन रखता है। तो उसकी वजह से क्या होता है, एटीएम रूम जो होती है उसमें जो है एकदम राइट टेम्परेचर मेंटेन होता है, और उसमें जो हवा की नमी भी है, जो हवा में जो भी मॉइस्चर रहता है, जो भी ऐसे नरम पार्टिकल यानी जो पानी के जो पार्टिकल्स रहते हैं उनको भी खींच लेता है। उसकी वजह से क्या होता है कि एटीएम मशीन में जो भी इलेक्ट्रिकल वायरिंग वगैरह रहती है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक चिप्स वगैरह रहती है, इनमें कोई भी हवा की नमी नहीं जाती है, और शॉर्ट सर्किट होने का खतरा जो है वो टल जाता है। और आपने दोस्तों ये भी ऑब्जर्व किया रहेगा कि एटीएम मशीन में एक से भी ज़्यादा यानी 2 या 3 एसी मशीन होते हैं। तो ये इसलिए होते हैं क्योंकि एयर कंडीशनिंग एसी जो होता है वो 24 घंटे चालू रखना पड़ता है, क्योंकि आपने देखा होगा एटीएम मशीन जो होते हैं वो 24 घंटे चालू रहते हैं। लेकिन कुछ एयर कंडीशनिंग ऐसे होते हैं कि वो 24 घंटे अगर चालू रखेंगे तो उनमें भी बिगाड़ आ जाती है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, 2-3 एसी लगाए जाते हैं, और इनको रोटेशनल बेसिस पे लगाया जाता है, यानी 8 घंटे या 12-12 घंटे की शिफ्ट बदल के ये एयर कंडीशनिंग जो है वो चालू रखे जाते हैं, जिसमें ये जो एसी होते हैं वो रेगुलरली चालू रहते हैं और इनमें भी बिगाड़ नहीं आते हैं। तो यही सारे रीज़न है दोस्तों। अभी आपको अच्छे से पता चल गया होगा, हमारे लैपटॉप में या फिर कंप्यूटर में तो फ़ैन रहता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि उससे रेगुलरली जो है हवा मिलती रहती है। लेकिन दोस्तों एटीएम मशीन का ऐसे नहीं होता है, वहाँ पे कोई भी फ़ैन नहीं होता है, उसके अंदर कोई भी इनबिल्ट ऐसा फ़ैन नहीं होता है, और एसी जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है ये जो एटीएम का जो रूम होता है उसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। तो आपने देखा होगा दोस्तों, ये जो टेम्परेचर है बहुत चिल्ड रहता है, यानी अगर आप वहाँ पे जाते हो तो आपको ऐसे लगेगा कि हम कोई ऐसे शिमला मनाली जैसे जगह पे आ गए हैं। तो ये इसी की वजह से होता है दोस्तों। पूरी एटीएम मशीन जब इंस्टॉल किया जाता है तब उसके साथ ये सारी गाइडलाइंस दी जाती है। वहाँ पे जब भी कोई इंस्टॉल करता है उनको बताया जाता है कि आपको यहाँ पे कितना एटीएम मशीन में आपको जो भी एटीएम मशीन है उसके आजू बाजू कितना टेम्परेचर मेंटेन रखना है, एसी को कौन से टेम्परेचर पे कौन से ह्यूमिडिटी पे सेट करना है, ये सारी गाइडलाइंस दी जाती है, और उसके मुताबिक ये सब होता है। तो दोस्तों अभी आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि एटीएम मशीन में एसी क्यों लगाते हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है। इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल नॉलेज शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और करंट अफेयर से लेके जीके तक बहुत सारी जानकारी देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारा प्लेलिस्ट एक पूरा ज्ञान का भंडार है, और यहाँ पे आपको कोई ना कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन जरूर मिल जाएगी। तो हमारी प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक कर लो। और दोस्तों हमारे वीडियोज़ रेगुलरली देखते रहो, हमारे वीडियोज़ को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी, और वो भी एक ही चैनल से। तो ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।